मैम मैम एग्जाम स्टार्ट होने में मैम कितना टाइम है? बेटा 10 मिनट्स में एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। ओके मैम। मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी इस बार। हर बार मुझसे पूछ लेते हैं ये लोग और फिर खुद नहीं बताते हैं। अब की बार मैं किसी को बताऊंगी नहीं, मैं पहले सोच के आई हूँ। मैम एक्स्ट्रा शीट प्लीज, मैम एक्स्ट्रा शीट, मैम एक्स्ट्रा शीट, मैम एक्स्ट्रा शीट प्लीज। वर्षा प्लीज मुझे थोड़ा सा आंसर बता। अरे यार आगे देखो, मैम ने देख लिया तो हम दोनों की शीट छीन लेंगी। आगे देखो यार तुम, मैं कुछ पढ़ के नहीं आई हूँ, बना बना के लिख रही हूँ मैं। मैम एक्स्ट्रा शीट। यार ये वाला क्वेश्चन कहाँ से आ गया? ये तो मैंने क्वेश्चन छोड़ दिया था। मैम एक्स्ट्रा शीट प्लीज। वर्षा हल्का सा साइड हो अरे जा यार तू please। मेरे में से क्यों झाग रही है? अपना पढ़ के आया करना। तुझे पता नहीं है कि मैं पढ़ती नहीं हूँ, ऐसे लिख देती हूँ आके, फिर भी मुझसे पूछ रही हाँ है। तो तू शीट पे शीट तो खूब लिया तो शीट पे शीट इसीलिए ले रही हूँ ताकि मैम को लगे कि मैंने कुछ लिखा है।